ओम आरम। मैं योग गुरु शांतिलाल कोठारी आज आपको बताने वाला हूं उज्जाई प्राणायाम के बारे में। तो पहले कि किसी भी आसन में आप कर सकते हैं, सुखासन, पद्मासन, अर्ध पद्मासन अथवा वज्रासन। किसी भी आसन में जिसमें आप चाहें, जिसमें आप सुविधापूर्वक बैठ सके, उस आसन में बैठकर इसको आप कर सकते हैं। ये प्राणायाम गले में अवरुद्ध कफ की वजह से अगर स्नोरिंग होती है या नाक में श्लेष्मा जमा हुआ है और नाक ब्लॉक हो गया है, उसकी वजह से भी स्नोरिंग की प्रॉब्लम होती है। तीसरी बात, अगर थायराइड की तकलीफ है तो वह भी इससे दूर होती है। तो इनका इलाज करने के लिए जो खर्राटे बहुत ज्यादा आते हैं, तो उनका इलाज करने के लिए हम ये प्राणायाम करेंगे। खर्राटे ज्यादा आते हैं तो कितनी बार ये होता है कि हमारे पास में सोए हुए लोग परेशान हो जाते हैं, तो उनकी परेशानी न बढ़े और हम भी स्वस्थ रहें, उसके लिए हम ये प्राणायाम करेंगे, जिसे कहेंगे उज्जाई प्राणायाम। इसमें कंठ को संकुचित करते हुए, अवरुद्ध करते हुए हम श्वास कंठ से भीतर खींचेंगे, आवाज भी आएगी और नाक से इसको बाहर निकालेंगे। इसको 7 बार आपको करना है, तो निश्चित ही आप इस रोग से छुटकारा पा लेंगे। इसका अभ्यास आप देख लें, इस ढंग से आपको करना है। दोनों हाथ ज्ञान मुद्रा में और कंठ से अवरुद्ध करते हुए सांस को भीतर खींचिए। और बाद में हल्की सी गले में मालिश कर लें ताकि गले की खराश निकल जाए। तो इस ढंग से आप इसको नियमित अभ्यास करें तो निश्चित ही आप रोग से छुटकारा पाएंगे। ओम आरम।